काली मिर्च के साथ बना इनतहा मजेदार गोभी पुलाव अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इस तरह से ये गोभी पुलाव बनाएंगे तो आपके घर वाले अंगलियाँ मजबूर हो जाएंगे अस्सलाम वालेकुम देसी खाने किचन में खुशी आमदीद आज मैं आप लोगों के साथ सर्दियों के वाले से बहुत ही जबरदस्त और सर्दियों में बहुत ज्यादा बनने वाली रेसिपी लेके हाजर हुई हूँ आज हम बनाएंगे काली मिर्च के साथ गोभी पुलाव काली मिर्च के साथ गोभी पुलाव किस तरह से बनाएंगे वीडियो को मुकम्मल वॉच करे ताकि आप भी इस तरह से जबरदस्त सा आलू गोभी पुलाव बना के तैयार कर सके छाने तो चलिए जी एक नए तरीके से आलू गोभी का पुलाव बनाना स्टार्ट करते हैं एक कप कुकिंग ऑयल लिया है घी भी ले सकते हैं इसको तो गर्म कर लिया है इसमें डाल देंगे एक प्याज प्याज को हमने फ्राई कर लेना है बहुत ज्यादा फ्राई नहीं करना है प्याज इस तरह से गोल्डन फ्राई कर लेना है बहुत कलर नहीं देना है उसके बाद हम यहाँ पे ना तीन अद आलू डाल देंगे आलू थोड़े से बड़े साइज में मैंने कट किए हैं अगर आप इस तरह से आलू फ्राई कर लेंगे यकीन जाने बहुत ही टेस्टी इस तरह से आलू गोभी का जो पुलाव है मजे का बनता है एक खाने के चम्मच का लहसुन का पेस्ट भी हम साथ ही शामिल कर देंगे तो हल्का हल्का गोल्डन कलर आने तक आलू हमने फ्राई कर लेने हैं आलू को तीन चार मिनट तक हमने फ्राई कर दिया अदरक लहसुन के पेस्ट की भी जबरदस्त कुछ भू आना शुरू हो तो चुकी है इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज का टमाटर टमाटर को हल्का सा हम सॉफ्ट कर लेंगे और साथ ही हम डाल देंगे मिसाले इसमें डालेंगे एक खाने का चम्मच हरी मिर्च क्योंकि इसमें मैं सुरख मिर्च का इस्तेमाल नहीं करूंगी वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर काली मिर्च के साथ हम ये पुलाव बनाएंगे आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च शामिल कर सकते हैं दो से तीन चुटकी हल्दी डेढ़ खाने का चम्मच नमक वन टीस्पून धनिया पाउडर हाफ टी स्पून जीरा पाउडर दो से तीन अदरद लौंग दो अदरद बाद के फूल दो तेजपात एक से दो अदरद दालचीनी स्टिक थोड़ा सा पानी और यहाँ पे मिसालों को हमने अच्छे से भून लेना है एक से दो मिनट तक मिसाले और आलू को हमने भून लिया अब हम इसमें डाल देंगे गोभी तो गोभी को इस तरह से थोड़ा सा मोटे साइज में मैंने कट किया है गोभी यहाँ पर मैंने दी है तीन ग्राम मिक्स करेंगे गोभी को भी हमने मिसालों के साथ एक से दो मिनट तक बुनाई कर लेनी है अगर आप ये गोभी और आलू का पुलाव साली मिर्च के साथ बनाए यकीन जाने ये इतना टेस्टी बनेगा आपका दिल करेगा कि बार बार आप इसको इस तरह से बना देखें इसमें सुरख मिर्च का मैंने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया जी गोभी को भी हमने एक से दो मिनट के लिए मिसालों के साथ अच्छे से भून लिया इसमें डालेंगे अपने चावलों के हिसाब से पानी तो यहाँ पे पानी मैं डाल रही हूँ दो गिलास इस गिलास के साथ चावलों के साथ मैंने माफ किया है तो इसी हिसाब से हम पानी डालेंगे आप अपने जिस गिलास के साथ चावल लिए हैं उसी के साथ पानी शामिल कर सकते हैं एक गिलास चावल है और दो गिलास पानी डाल रहे हैं अगर पुराने चावल है तो थोड़ा सा पानी ज्यादा डाल दीजिए डाला है इसको मिक्स करेंगे और ऊपर से कवर करेंगे अच्छे से बॉइल लाएंगे बॉआल आने के बाद हम इसको ना चार पांच बॉइल लाने तक मजीद पाएंगे ताकि आलू गोभी थोड़े से हमारे कल जाए इनमें चार से पांच बॉइल आ चुके हैं अभी हम डाल देंगे चावल चावलों को मैंने पहले अच्छे से धो लिया है तो नए चावल है तकरीबन चार से पांच मिनट तक इनको ना मैंने पानी में भिगो के रखा है तो नए चावल जो है ना वो ज्यादा पानी में भिगो के नहीं रखते हैं हल्के हाथ से मिक्स करेंगे ऊपर से कवर करेंगे ताकि चावल जो है पानी को जजब कर लें इस स्टेज पे एक अदर लेमन का रस इससे चावल बहुत अच्छे बनेंगे खिले खिले से और टेस्ट भी अच्छा आएगा वन टी स्पून खुशबूदार पिसा हुआ गर्म मसाला जी तो पानी अच्छे से खुश्क हो चुका है अभी हम कुछ धनिया पत्ती डाल देंगे और इसे हम रखेंगे दम पे तो दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे दम पे रखेंगे दस मिनट के बाद नेक्स्ट स्टेप में चलेंगे जी तो बहुत ही जबरदस्त हमारे ये गोभी पुलाव बन के तैयार हो चुके हैं अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकेंगे तो इंशाल्लाह ताला एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज